Hello everyone, I welcome you all on our YouTube channel Agriculture and GK. Myself Anjali, and here in this video I will discuss FSS AI exam and State Food Safety Officer exam model paper. This is the part 11, and here in this video I will discuss 25 most expected multiple choice questions related to the exams. But before starting the video, I have important information for you, and that is the Agriculture and GK provide a complete course to you regarding the FSS AI Assistant post and FSS AI Central Food Safety Officer Technical post. So if you have filled the form and you really want to crack this exam, then Agriculture and GK provide complete course to you, and you get 25% discount when you purchase this course. I also inform you what is this course about. This is a course where you get 6 to 7 ebooks which covering the full syllabus, YouTube class notes, 1 question bank, 10 full length mock test paper, CBT 1 and CBT 2 full notes, and etc. So this is very important course which really help you to crack this exam. So if you really want to purchase this course, then the link to download the Agriculture and GK app is given in the video's description box. Please check it there. And I have one another information to you, and that is if you have applied for Tamil Nadu Food Safety Officer exam, then also Agriculture and GK provide a complete course to you. And the important feature of the course is that this course consists of full study material with 6 ebooks, 1 question bank, test series based on the exam, previous exam pattern, YouTube class notes, previous year question papers, along with quality content. And this course cost price is ₹999. So if you really want to purchase this course also, then please check the video's description box where you get the link to download the Agriculture and GK app. Question number 1. Which of the following deals with how food is adjusted by the consumers? Options are food microbiology, product development, sensory analysis, food physics. And the right answer is option C, that is sensory analysis. जो sensory analysis होती है वो deal करती है कि food को हम जो consumers हैं वो कैसे adjust उसको करते हैं. Question number 2. Industry lobbying local to international rules, quality of food safety etc. includes which component of the food industry? तो ये जो जितने भी मेंशन यहाँ पे चीज़ें हैं, ये सब किस कंपोनेंट में इंक्लूड होते हैं? ऑप्शन हैं R&D, फाइनेंशियल सर्विसेज, रेगुलेशंस, होलसेल एंड डिस्ट्रीब्यूशन. एंड ही द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन सी, दैट इज रेगुलेशन. ये सारी जो चीज़ें हैं सब रेगुलेशन के अंडर आती हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन 3. विच ऑफ द फॉलोइंग डज नॉट कंस्टिट्यूट 90% ऑफ ड्राई वेट ऑफ एनी फूड? इनमें से कौन है जो 90% ऑफ द फूड का ड्राई वेट में इंक्लूड नहीं होता है? ऑप्शन है कार्बोहाइड्रेट, फाइबर, प्रोटीन्स एंड फैट. एंड ही द राइट आंसर इज ऑप्शन बी, दैट इज फाइबर. जो फाइबर होता है वो इंक्लूड नहीं होता, बिकॉज उसकी जो कैलोरीफिक वैल्यू होती है वो नहीं होती, दैट इज़ वाई वो कैलोरीफिक वैल्यू में काउंट नहीं होता. तो इसलिए उसका कोई ड्राई वेट जो होता है वो 90% ड्राई वेट उसका नहीं होता. जबकि कार्बोहाइड्रेट जो है वो इंस्टेंट एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, उसके बाद प्रोटीन है, उसके बाद फैट भी जो है बहुत ही स्लोली एनर्जी प्रोवाइड करता है. नेक्स्ट क्वेश्चन 4. ओके, विच प्रोवाइड्स एनर्जी वेरी स्लोली? तो ये भी देखा था कौन है जो सबसे स्लोली एनर्जी प्रोवाइड करता है. ऑप्शंस हैं कार्बोहाइड्रेट, फैट्स, प्रोटीन एंड फाइबर. तो अभी हमने देखा फाइबर जो है एनर्जी प्रोवाइड नहीं करता, उसकी कोई कैलोरी वैल्यू नहीं है. तो आफ्टर दैट यहाँ पर जो राइट आंसर होगा दैट इज ऑप्शन बी, फैट. तो अभी देखा था हमने फैट जो होते हैं बहुत ही स्लोली एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, जबकि कार्बोहाइड्रेट जो है बहुत ही ज़्यादा फास्टली एनर्जी प्रोवाइड करते हैं बॉडी को. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5. विच ऑफ द फॉलोइंग इज़ द जनरल फॉर्मूला फॉर कार्बोहाइड्रेट? तो इनमें से कौन है जो कार्बोहाइड्रेट का जनरल फॉर्मूला जो है करेक्ट है? और यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन हैं CmH2n, Cm+1H2O(n), CmH2O(n+1), Cm-1 H2O(n). तो सो दिस इज़ वेरी सिंपल क्वेश्चन, एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन ए, दैट इज Cm-H2O(n). ओके, तो जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं यू ऑल नो दिस. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6.
विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ फंक्शन ऑफ कार्बोहाइड्रेट, इनमें से कौन है जो कार्बोहाइड्रेट का फंक्शंस हैं? ऑप्शंस हैं स्टोरेज ऑफ एनर्जी, फ्यूल फॉर मेटाबॉलिज्म, स्ट्रक्चरल कंपोनेंट्स, ऑल ऑफ द अबव। एंड ही द राइट आंसर इज ऑप्शन डी, दैट इज ऑल ऑफ द अबव। ये सारे के सारे जो मेंशन हैं ये सभी कार्बोहाइड्रेट के फंक्शन हैं। यू ऑल नो कार्बोहाइड्रेट इज अ फंक्शन ऑफ स्टोरेज ऑफ एनर्जी, यू ऑल नो दैट लाइक इन द फॉर्म ऑफ ग्लाइकोजन एंड स्टार्च। तो कार्बोहाइड्रेट जो है वो एनर्जी को भी स्टोर करता है। प्लांट्स में जो होता है वो स्टार्च की फॉर्म में होता है, एनिमल्स में ग्लाइकोजन फॉर्म में होता है, फ्यूल फॉर मेटाबॉलिज्म, स्ट्रक्चरल कंपोनेंट होता है लाइक फॉर सेलुलोज। सो हियर दीज ऑल आर वेरी इंपॉर्टेंट फंक्शंस ऑफ कार्बोहाइड्रेट। सो राइट आंसर इज ऑप्शन डी, ऑल ऑफ द अबव। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7, विच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट। इन सारे ऑप्शंस में से करेक्ट स्टेटमेंट कौन है? ऑप्शंस हैं सुक्रोज इज मेड अप ऑफ ग्लूकोज, सॉरी सुक्रोज इज मेड अप ऑफ गैलेक्टोज एंड ग्लूकोज। नेक्स्ट है लैक्टोज इज मेड अप ऑफ ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज। नेक्स्ट ऑप्शन लैक्टोज इज मेड अप ऑफ गैलेक्टोज एंड फ्रक्टोज। एंड लास्ट ऑप्शन है सुक्रोज इज मेड अप ऑफ ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या है वो पूछा गया है। तो यहाँ पे ये सारी डाइसेक्रेट शुगर हैं, और ये डाइसेक्रेट शुगर किस मोनोमर से मिलके बने हैं, मोनोग्लिसराइड से फॉर्म हुए हैं, वो यहाँ पे बताना है। द राइट आंसर इज ऑप्शन डी, सुक्रोज इज मेड अप ऑफ ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज। तो सुक्रोज जो होता है ये डाइसेक्रेट है, ये बना होता है ग्लूकोज फ्रक्टोज से। बाकी जो ऑप्शन हैं वो सारे रॉन्ग हैं। राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन डी, दैट इज सुक्रोज इज मेड अप ऑफ ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11, वॉट इज़ द ग्लाइसिन इंडेक्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट। तो कार्बोहाइड्रेट के ग्लाइसिन इंडेक्स क्या होता है? ऑप्शन हैं फर्स्ट इट शोज विच अदर न्यूट्रेंट इट इज़ बींग इंजेस्टेड विद। नेक्स्ट इट शोज हाउ क्विकली अ कार्बोहाइड्रेट इज डाइजेस्टेड। नेक्स्ट इट शोज हाउ क्विकली अ कार्बोहाइड्रेट इंक्रीज द ब्लड शुगर लेवल। लास्ट नन ऑफ द मेंशन। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, जो कार्बोहाइड्रेट का जो ग्लाइसिन इंडेक्स होता है वो हमें सीधे सीधे ये रिलेट कराता है कि ब्लड शुगर लेवल कितना इंक्रीज हुआ है। तो ऑप्शन सी जो है इट शोज हाउ क्विकली अ कार्बोहाइड्रेट इंक्रीज द ब्लड शुगर लेवल, दैट इज रिलेटेड टू ग्लाइसिन इंडेक्स। तो ग्लाइसिन इंडेक्स जो है हमारे ब्लड शुगर लेवल में कितना कार्बोहाइड्रेट है उसको रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9, विच ऑफ द फॉलोइंग टर्म रिफर्स टू द अमाउंट ऑफ प्रोटीन एब्जॉर्ब बाय द बॉडी फ्रॉम द फूड सोर्स। एंड ऑप्शंस आर बायोलॉजिकल वैल्यू, लिमिटिंग वैल्यू, रेफरेंस पैटर्न, नन ऑफ द मेंशन। एंड हियर द राइट आंसर इज ऑप्शन ए, दैट इज बायोलॉजिकल वैल्यू। तो हम जो भी प्रोटीन सोर्स खाते हैं, ऐसा कोई फूड प्रोडक्ट्स में प्रोटीन होता है, तो हमारी बॉडी में कितना अमाउंट प्रोटीन एब्जॉर्ब हुआ है फ्रॉम अ फूड सोर्स, दैट इज रिफर्ड एज अ बायोलॉजिकल वैल्यू। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10, विच ऑफ द फॉलोइंग इज अनट्रू। ठीक है, तो ये सारे स्टेटमेंट हैं, इनमें से अनट्रू कौन है? ऑप्शंस हैं गट फ्लोरा प्रोड्यूस वाइटामिन के एंड बायोटिन इन द इंटेस्टाइन। नेक्स्ट वाइटामिन डी इज सिंथेसाइज इन द स्किन। नेक्स्ट ह्यूमंस कैन प्रोड्यूस सम वाइटामिन्स फ्रॉम प्रिकर्सर ऑफ दैट दे कंज्यूम। ये लास्ट नन ऑफ द मेंशन। तो यहाँ पे अनट्रू स्टेटमेंट कौन सी है वो बतानी है। एंड हियर द राइट आंसर इज ऑप्शन डी, नन ऑफ द मेंशन, यानी कोई भी स्टेटमेंट जो है यहाँ पे अनट्रू नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11, a substance intentionally added that affects the nature and quality of food is called dash. The options are food poison, food adulterant, food contaminant and food material. And here the right option is option D, that is food material. Next question number 12, when do we say that food is adulterated under the PFA Act? Options are if it is obtained from the deceased animal. Next, if spices are sold without their essence. Next, if any ingredient is injurious to health. All of the mention. तो यहाँ पे बताना है कि adulterant जो है under PFA Act, adulterant जो है वो किसको कहा जाता है। So I think here the right answer is option D, यानी सभी जो है वो adulterant की category में आते हैं। So अगर हम देखें option wise, तो first option कहता है कि diseased animal तो अगर कुछ part मिलता है तो then it is also adulterate. एंड स्पाइसेस अगर उसमें एसेंस नहीं है दैन इन दैट केस इट इज़ अडल्ट्रेट, और इंजीरियस जो होगा हेल्थ के लिए दैट इज ऑल्सो अ फूड अडल्ट्रेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13, विच स्टेज डज
अडल्ट्रेशन टेक प्लेस इन, तो किस स्टेज जो होता है फूड प्रोडक्शन का, फूड प्रोसेसिंग का, कौन सी स्टेज में अडल्ट्रेशन के चांसेस होते हैं? ऑप्शंस आर प्रोड्यूसर, डिस्ट्रीब्यूटर, रिटेलर, ऑल ऑफ द मेंशन, एंड हियर द राइट आंसर इज ऑप्शन डी, ऑल ऑफ द मेंशन। तो सारी ये स्टेजेस जो हैं प्रोड्यूसर, डिस्ट्रीब्यूटर, रिटेलर, तो इसमें अडल्ट्रेशन के चांसेस जो होते हैं रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14, विच ऑफ द फॉलोइंग रीजन शोज द इम्पैक्ट ऑफ अडल्ट्रेशन ऑन द इकोनॉमी? ऑप्शंस आर, फर्स्ट ऑप्शन है अडल्ट्रेशन, देन पीपल फॉलिंग सिक, स्पेंडिंग मनी ऑन ट्रीटमेंट। नेक्स्ट ऑप्शन है अडल्ट्रेशन, पीपल फॉलिंग सिक, कोर्ट केसेस। नेक्स्ट ऑप्शन अडल्ट्रेशन, पीपल फॉलिंग सिक, स्पेंडिंग मनी ऑन द ट्रीटमेंट और कोर्ट केसेस, या नन ऑफ द मेंशन, एंड हियर द राइट आंसर इज ऑप्शन सी। तो सी ऑप्शन यहाँ पे जो राइट है, अडल्ट्रेशन हुई, देन आफ्टर दैट पीपल फॉलिंग सिक, इट्स ऑब्वियस, ठीक है, आफ्टर दैट दे स्पेंड मनी ऑन द ट्रीटमेंट एंड कोर्ट केसेस, क्योंकि अडल्ट्रेशन के बाद क्या होता है कोर्ट केसेस करना, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज कंज्यूमर राइट के तहत हम ये काम जो है कोर्ट केस कर सकते हैं अगर फूड में अडल्ट्रेशन पाया जाता है तो। सो ऑप्शन सी इज द राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15, वॉट डज FSS स्टैंड फॉर? सो दिस इज वेरी सिंपल क्वेश्चन, FSS की फुल फॉर्म बतानी है। ऑप्शन हैं फूड सेट एंड साउंड, फूड सिक्योर एंड सेफ, फूड सेफ्टी एंड सिक्योरिटी, फूड सो एंड साइन, एंड हियर द राइट आंसर इज ऑप्शन सी, फूड सेफ्टी एंड सिक्योरिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16 है, स्टेटमेंट वन और टू यहाँ पे दे रखी हैं, तो इनमें से ट्रू कौन है और फॉल्स कौन है, या फिर दोनों क्या है वो आपको बताना है। स्टेटमेंट वन है कोडेक्स एलिमेंटेरियस इज एन इंटरनेशनल कमीशन फॉर फूड लेबलिंग। नेक्स्ट स्टेटमेंट टू, कॉफ़ी, टी एंड स्पाइसेस हैव बीन एग्जाम्ड फ्रॉम द फूड लेबलिंग। तो कौन से स्टेटमेंट ट्रू फॉल्स है, तो यहाँ पे ऑप्शंस हैं ट्रू फॉल्स, देन ट्रू ट्रू, सी ऑप्शन है फॉल्स फॉल्स, डी ऑप्शन फॉल्स ट्रू। तो स्टेटमेंट वन ट्रू है या फॉल्स है, तो यहाँ पे इसके हिसाब से ऑप्शन जो बताना है, एंड हियर द राइट आंसर इज ऑप्शन बी, दैट इज ट्रू ट्रू। तो ये दो जो स्टेटमेंट हैं, स्टेटमेंट वन एंड स्टेटमेंट टू, बोथ आर करेक्ट ट्रू, यानी जो कोडेक्स एलिमेंटेरियस है वो फूड लेबलिंग से रिलेट करता है, और कॉफ़ी टी स्पाइसेस जो है फूड लेबलिंग के लिए हैज़ बीन एग्जेम्प्टेड फ्रॉम द फूड लेबलिंग, सो बोथ द स्टेटमेंट आर ट्रू एंड करेक्ट। क्वेश्चन नंबर 17, अकॉर्डिंग टू द कोडेक्स स्टैंडर्ड्स विच ऑफ द फॉलोइंग फूड आइटम इज हाइपर सेंसिटिव? ऑप्शन आर सीरियल, नट्स, मिल्क प्रोडक्ट, ऑल ऑफ द मेंशन। सो हाइपर सेंसिटिव फूड प्रोडक्ट जो है कोडेक्स स्टैंडर्ड में किसको माना जाता है, एंड ऑप्शन राइट जो करेक्ट ऑप्शन है दैट इज डी, यानी ऑल ऑफ द मेंशन, जितने भी मेंशन प्रोडक्ट्स हैं सीरियल, नट, मिल्क प्रोडक्ट, दे ऑल आर हाइपर सेंसिटिव। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, न्यूट्रिशन क्लेम्स मीन्स डैश, न्यूट्रिशन क्लेम्स का मतलब क्या है? ऑप्शन आर, फर्स्ट है अ फूड हैज़ सर्टेन न्यूट्रिशनल प्रॉपर्टीज इंक्लूडिंग बट नॉट लिमिटेड टू द एनर्जी वैल्यू। नेक्स्ट ऑप्शन अ फूड हैज़ सर्टेन लिमिटेशंस। नेक्स्ट ऑप्शन ऑल ऑफ द मेंशन या फिर नन ऑफ द मेंशन, एंड हियर द राइट आंसर इज ऑप्शन ए, दैट इज अ फूड हैज़ सर्टेन न्यूट्रिशनल प्रॉपर्टीज इंक्लूडिंग बट नॉट लिमिटेड टू द एनर्जी सोर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, विच अमंग दीज इज अ फैक्टर फॉर प्रोसेस्ड फूड इन इंडिया? ऑप्शन आर चेंजिंग लाइफ स्टाइल, फूड हैबिट्स, ऑर्गेनाइज फूड रिटेल, ऑल ऑफ द मेंशन। सो विच फैक्टर इज इंक्लूडेड इन द प्रोसेस्ड फूड इन इंडिया? तो इंडिया में जितने भी प्रोसेस्ड फूड्स बनाए जाते हैं तो उनका मेन रीजन क्या है, वॉट आर द मेन फैक्टर? सो राइट आंसर इज ऑप्शन डी, ऑल ऑफ द मेंशन, बिकॉज चेंजिंग लाइफ स्टाइल्स ऑल्सो अफेक्ट दिस, फूड हैबिट्स जो हैं चेंज हो रही हैं, ऑर्गेनाइज फूड रिटेल, सो दीज ऑल मेंशनड ऑप्शंस ऑफ फैक्टर्स आर करेक्ट फॉर द प्रोसेस्ड फूड्स इन इंडिया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20, विच ऑफ द फॉलोइंग आर नॉट की कॉन्स्टेंट्स ऑफ द फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री? ऑप्शंस हैं इनएडिक्वेट क्वालिटी कंट्रोल, हाई पैकेजिंग कॉस्ट, लो डिमांड, पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर एज इन नो कोल्ड स्टोरेज वेयरहाउस एक्सेट्रा। सो इनमें से कौन है जो फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में आज की डेट में कॉन्स्टेंट्स जो है नहीं है, बैरियर नहीं है, एंड ही द राइट आंसर इज ऑप्शन सी, दैट इज लो डिमांड, सो इट इज़ नॉट अ कॉन्स्टेंट। ओके, बाकी जो फैक्टर्स हैं दे आर कॉन्स्टेंट।
Next question number 21. FSS AI has launched which logo for fortified food? तो हाल ही में FSSAI ने एक fortified foods के लिए logo develop कर रहा है. कौन सा है वो logo? Options हैं. First option है square with an F and a plus sign with a ring. Next option circle with an F and a plus sign with a ring. C option rectangle with an F and a plus sign with a ring. एंड लास्ट ऑप्शन है नन ऑफ द अबव. तो अब जो FSSAI ने फोर्टिफाइड के लिए लोगो डेवलप करा है फोर्टिफाइड फूड्स का वो कैसा है? तो राइट ऑप्शन इज ऑप्शन ए, दैट इज़ अ स्क्वायर. ठीक है, एक ब्लू कलर का स्क्वायर होता है, उसमें एफ लिखा होता है एंड अ पॉजिटिव साइन, एक एफ होगा और प्लस साइन बना होगा. तो ऑप्शन ए जो है राइट आंसर है. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22. द फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड्स अथॉरिटी of India, that is FSSAI, has issued a set of guidelines regarding the recall of Dash from the market. तो अभी FSSAI ने जो recall start करा था market में, recall मतलब होता है जो food product को remove करना होता है, that is called recall. तो वो किसके लिए करा था? Options हैं unsafe drinking water, unsafe food products, unsafe labeling, अनसेफ पैकेजिंग. तो जो रिकॉल होता है दैट इज़ रिलेटेड टू वॉट? राइट आंसर इज ऑप्शन बी, दैट इज़ अनसेफ फूड प्रोडक्ट. तो अनसेफ फूड प्रोडक्ट्स के लिए जो रिकॉल प्रोसेस होता है उसके जो प्रॉपर स्टेप्स होते हैं वो फॉलो होते हैं एंड इज इशूड अ सेट ऑफ गाइडलाइंस रिगार्डिंग द रिकॉल. तो ये पूरा एक रिकॉल का एक गाइडलाइंस सेट होता है FSSAI के द्वारा जो कि रिलेट है किसके से? अनसेफ फूड प्रोडक्ट से. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23. प्रिंसिपल प्रोटीन इन मिल्क इज़. तो ये डेयरी का क्वेश्चन है, डेयरी टेक्नोलॉजी का. तो मिल्क में जो मेन प्रोटीन होता है प्रिंसिपल प्रोटीन वो क्या है? ऑप्शंस हैं एल्बुमिन, लैक्टो एल्बुमिन, केसिन एंड लैक्टो ग्लोबुलिन. एंड हियर द राइट आंसर इज ऑप्शन सी, दैट इज़ केसिन. तो केसिन जो होता है मिल्क का बहुत इंपॉर्टेंट प्रोटीन होता है, इसकी वजह से मिल्क में जो वाइट कलर होता है वो इम्पार्ट होता है. तो केसिन इज द मेन प्रिंसिपल प्रोटीन ऑफ द मिल्क. नेक्स्ट क्वेश्चन 24. Dash is a milk process that makes milk more easily digested by those with a sensitive digestive system. Options are ionization, evaporation, pasteurization, homogenization. And here the right answer is option D, that is homogenization. So homogenization वो process होता है जिसके through milk का digestion जो है बहुत ही easy हो जाता है. तो ये होता कैसे प्रोसेस? होमोजेनाइजेशन में जो होता है जो मिल्क में फैट ग्लोबुल्स होते हैं वो बहुत बड़े साइज में पाए जाते हैं. तो होमोजेनाइजेशन प्रोसेस के थ्रू जो मिल्क के बड़े बड़े साइज़ के फैट ग्लोबुल्स होते हैं उनको छोटा छोटा कर दिया जाता है ताकि वो ईजिली जो फैट ग्लोबुल्स हैं जब हम मिल्क पिए तो वो ईजिली डाइजेशन हो सके, दैट इज़ द प्रोसेस होमोजेनाइजेशन. एंड नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25. Which of the following microbes is used in the production of blue cheese? Blue cheese के production में कौन सा microbe use होता है? That this question is from food microbiology. Options यहाँ पे हैं Streptococcus thermophilus, Lactobacillus bulgaricus, Penicillium roqueforti, Rhizobius stoloni, fur. And here the right answer is option C, Penicillium roqueforti. तो ब्लू चीज़ के प्रोडक्शन के लिए पेनिसिलियम रॉकफोर्टी नाम का बैक्टीरिया है वो यूज़ करा जाता है और इस बैक्टीरिया की वजह से हम ब्लू चीज़ का एक नाम और है, ब्लू चीज़ ऑल्सो नोन एज रॉकफोर्टी चीज़. बिफोर एंडिंग दिस वीडियो आई वॉन्ट टू इन्फॉर्म यू अबाउट दिस बुक, दैट इज शॉर्ट नोट्स फॉर FSSAI एग्जाम एंड स्टेट फूड सेफ्टी ऑफिसर एग्जाम. दिस बुक इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू गाइज बिकॉज दिस बुक कंसिस्ट वन लाइनर क्वेश्चंस अलॉन्ग विद multiple choice questions related to the FSSAI exam. So if you really want to purchase this book, then our WhatsApp number is given in the video's description box. Please check it from there. So you can contact our WhatsApp on that number and you can get this book on a reasonable price. The another important thing is that if you want to purchase the FSSAI exam mock test series which is related to FSSAI Central Food Safety Office exam and FSSAI Technical Office exam and FSSAI Assistant and Junior Assistant post exams. So if you want to join the test series only, then you can purchase this test series by using the mentioned coupon code by which you get 10% discount. And this test series is very important because this consists like
10 full length test, most expected questions based on the exam pattern, and a real exam like experience along with all Indian rank detailed analysis. So this test series is very important for your exam. If you really want to purchase this test series only, then please check the video's description box to download the Agriculture and GKL, which is always there for you. So thank you for watching the complete video. Hope this video is really helpful to you. Thank you and all the best for your upcoming exams.